दोस्तों, ये मेरा दूसरा वीडियो है इंजन का। इसके पहले मैं एक वीडियो बना चुका हूँ जिसमें इंजन खुलते हुए दिखाया गया है। ये इंजन बंदने का वीडियो है। इंजन में क्रैंक में जो है बेरिंग होती है, उस बेरिंग में दाग आ गया जो कि बदली जा रही है। और ये गड़बड़ हुआ कैसे कि चेम्बर में छेद हो गया, उसमें से ऑयल गिर गया। ऑयल हमने डाला लेकिन थोड़ी देर चलने पे क्रैंक कट गया और बेरिंग भी कट गई। ये है क्रैंक। ये क्रैंक टाइट हो रहा है और हमने पार्ट 1 बनाया है जिसमें इंजन खुलते हुए दिखा गया। ये पार्ट 2 है। और भी वीडियो है, आप देखना चाहें तो देख सकते हैं। ये है कनेक्टिंग रॉड का बुश, इसी में बेरिंग बैठती है। ये टाइट हो रहा है। वीडियो पूरा देखें तब समझ में आएगा। और अच्छा लगे तो लाइक और शेयर करें। ये क्रैंक को ऊपर की ओर घुमा रहे, पिस्टन को ऊपर लाना है ताकि वाल से लड़े ना। ये है ऑयल पंप और ऑयल सील बैठा है। ये है क्लच तरफ का, जिधर क्लच प्लेट बैठेगी, स्टार्टर लगेगा। इसमें भी ऑयल सील बैठा रहे हैं। वीडियो इतना लंबा हो जाता है इसलिए तेज़ स्पीड में हम दिखा रहे हैं। ये है टाइमिंग बेल्ट। ये ऑयल पंप का जो है वो है। ये टाइमिंग बेल्ट पुली है। ये है वाल की तरफ की पुली। ये वाल की तरफ की बड़ी वाली पुली है। नीचे मेन क्रैंक, छोटी पुली मेन क्रैंक से है। इसमें निशान होता है जिसको मिला लिया जाता है, फिर बेल्ट चढ़ाया जाता है। बेल्ट चढ़ाते वक्त ये ध्यान रखा जाता है कि ज़्यादा टाइट ना हो। अगर टाइट होगी तो गाड़ी में आवाज़ आएगी। ना ज़्यादा टाइट हो ना ज़्यादा ढीली हो। बेल्ट चेक कर रहे हैं कि ये क्लच प्लेट है और प्रेशर प्लेट है। इसको पहले सेट करेंगे, इसे हल्के से फंसाएंगे, फिर इसमें एक्सल डाल के सेंटर कर लेंगे। उसके बाद इसको टाइट करेंगे। और एक बात का ध्यान ज़रूर रखें, जब भी गाड़ी खुलवाएं तो गियर बॉक्स ज़रूर चेक करा लें। क्योंकि कभी कभी होता है कि गियर बॉक्स के में लीवर होते हैं 1 2 3 4 और 5 और रिवर्स, सबके अलग अलग दांते होते हैं। अगर कोई ढीला रह गया तो बाद में गियर का काम करना बंद कर देता है। जैसे 3 4 5 और रिवर्स लगेगा, 1 2 बंद हो जाएगा। ये ऑयल स्विच है जो इंजन में ऑयल को बताती है।
हाँ तो मैं कह रहा था गियर बक्सा ज़रूर चेक करा लें कि कोई बोल्ट अंदर के ढीले तो नहीं है, क्योंकि इंजन जब खुलता है तो एक बार आदमी चेक करा लेता है। ये एसी की गैस चार्ज करा रहे हैं, पहले तो प्रेशर से वैक्यूम कराएंगे 250 PSI पे आएगी। लीकेज चेक करने के लिए लीकेज सही होगा, उसके बाद गैस चार्ज कर देंगे। अब इसकी गैस चार्ज करेंगे। अब दिखाते हैं आपको गैस इन करते हुए कंप्रेसर में। ये देखिए गैस इन हो रही कंप्रेसर में।